ये रही हमारी NS 125। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। हमारी बाइक चली है 9300 किलोमीटर, ठीक है। और 9300 किलोमीटर में इसकी थर्ड सर्विस कंप्लीट हो चुकी है और अभी से ही इसमें इंजन की टैपट की आवाज़ आने लगी है। आपको मैं सुना देता हूँ, देखिए सुनिए। शायद आपको सुना ना दे, ये टैपट की आवाज़ है। तो भाई पल्सर वालों क्या कर रहे हो, गाड़ी बेचते हो इतनी महंगी महंगी, भाई ये आवाज़ का क्या है? कुछ करो इसको यार, देखो।